The <coughs> top <coughs> मेरे ही मैं एक मुलामर तो ऐसा नहीं कि मेरे मुलाजिम अगर कोई गलत काम करते है तो दसो उनके कर सकता वो मैं भी है और करूंगा भी तो ड्रीगार्डिंग जीरो टॉलरेंस है किसी का कोई नहीं है ये बिल्कुल बिल्कुल फील फ्री हो इस चीज को लेके कभी मेरे नई आके साझे करना किल्या होगा तो, करने के, तो, इनादे है क्या, तो तुसी मैं आके सीधा दस सके और किसी ने दसने की सीधा मैं आओ और तो नाम कभी भी नहीं आ पा ये मेरा प्रोमिस है कभी मैं दसता नहीं सीधा मैं आता है तो ना कभी भी दसता है मैं कार्रवाई करवाता हूं तो जिस तो जिस तुम तो कार्रवाई करवाता उसको यह नहीं दसता मैं किसने आके दस मैं ये ए है काम करता है। करके और रिपोर्ट तो मैं मैंबर तो हो जो तो तक यह भावना नहीं आएगी जो तक कोई भी काम के सफलता नहीं मिलती है तो सारा है पूरा एक परिवार है उसको बचाने की सबकी जिम्मेदारी है थैंक यू बाकी और किसी ने कोई पॉइंट है आके जो रोल हैगा जिस भी तरह से निभाना है वो निभाना चाहिए है मैं थोड़े तो नाल इस मुहिम के ट्वेंटी फोर बाई सेवन अवेलेबल हूँ जो साड़ी ड्रग हेल्पलाइन नंबर है वो तो हैगी कि उ भी इंफॉर्मेसन दे सकते हो अदरवाइज मेरे को कभी भी आ सकते हो कभी भी कॉल कर सकते हो ऑफिस कभी मैंने मोबाइल पे कॉल करो हमेशा मैं अवेलेबल हूँ कि तुम मेरा जो ये काम हैगा मैं थोड़ा सबका साथ मांगता दू ताकि असी इस जड़ से खत्म कर सके क्योंकि साड़ी फैमिली कि आज एक का घर बर्बाद हो रहा है तो दूसरे का घर भी बर्बाद हो सकता है तो ऐसे कभी नहीं समझ जाए सा घर बच जाएगा तो अपने फैमिली से शुरुआत खुद से शुरुआत असं करेंगे तो पूरे पंजाब को ड्रग फ्री बना सकते हैं क्योंकि फैमिली को पता हों सा गाँव की कर रहा है बच्चे जलों बाहर जाते हैं तो माँ प्यो भी प्राइमरी रिसपोंसिबिल की सा बच्चा की करता है उस पर थोड़ा बॉज रखना है क्योंकि कई बार ऐसे एग्जाम्पल भी देखें कि बहुत ही होरहार बच्चे है जो कॉलेज के बच्चे आते हैं उत् गलत संगत के जाते हैं और बिगड़ जाते हैं कई बार ऐसे बच्चे भी है जो पहले बिगड़े हुए हैं बाद में कोई अच्छी संगत मिल गई उसको तो वो बहुत अच्छे भी बने हैं। तो दोनों सा सा है दोनों वाइसा वर्सा है अच्छा बंदा बुरा भी बन सकता है बुरा बंदा अच्छा भी बन सकता है का। तो बेसिकली एक तो मॉनिटरिंग कि अपना बच्चा कर की रहा है अपनी फैमिली वाले कर की रहे हैं दूसरा जो इनफोर्समेंट एजेंसी है जहाँ का काम हैगा कि जो माड़े काम करते हैं सप्लाई चेन तोड़ के और उनको सलाखा बीच पहुंचाना है तो असि ये बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है कि किसी का कोई इन्वॉल्वमेंट है ना अगर साढ़े मुलाजिम भी मिले हुए हैं तो उनके खिलाफ भी बराबर की कार्रवाई कर दें ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਡੇ ਵਿਭਾਰ ਮੰਡਲ ਦੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਮਾਨਯੋਗ ਐਸਐਸਪੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮંચ ਤੇ ਆਉਣ ਤਾਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਮੁਕਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੋ ਸੰਗਤ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਡਰਗਸ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਇੱਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕੰਡਕਟ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕਲੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਰਗ ਕੀ ਜੋ ਬੁਰਾਈ ਹੈਗੀ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ

सीधा संपर्क करके और उन्होंने नाम दसे जा सकते हैं उन्होंने नाम बिल्कुल सीक्रेट रखा जाएगा मेरा मोबाइल पे कॉल करें या मैं ऑफिस के आके और कदम भी मिलके और दस सकते हैं